जय श्री राम गाइस। तो गाइस हम आए हुए हैं गीज़र की कंप्लेन में। कस्टमर की कंप्लेन इसमें ये थी कि पानी हल्का गर्म हो रहा है। इसको हम खोल के चेक करते हैं इसकी कॉइल। तो इसकी कॉइल ख़राब है। ये देखिए, मैं निकाल रहा हूँ। ये देखो, इसकी कॉइल कितनी ब्रेक हो चुकी है। ये देखो, कितनी सारी जगह से ब्रेक हो चुकी है, इसलिए ये पानी कम गर्म कर रहा है। तो हम करेंगे इसकी कॉइल चेंज। तो हम लगा रहे हैं इसमें थीटा कंपनी की कॉइल। अगर आप भी मिस्त्री हैं तो आप कौन सी कंपनी की कॉइल यूज़ करते हैं, या आपके घर में गीज़र का काम हुआ है तो आपके गीज़र में कौन सी कंपनी की कॉइल लगी है, आप सब कमेंट करके बताइए। तो हम लगा रहे हैं अब इसमें कॉइल। कॉइल लगाने के बाद ये हो चुका है फिट। अब हम करेंगे इसको इंस्टॉल। तो इंस्टॉल हो चुका है, पानी भी गर्म आने लगा है। तो मिलते हैं अपन नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय श्री राम।